हिंदी काव्य को एक सशक्त भाषा प्रदान करने और खड़ी बोली की काव्य शक्ति को परिष्कृत करने वाले छाया युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक सुमित्रानंदन पंत का हिंदी साहित्य में योगदान अविस्मरणीय है। 20 मई 1900 को कौसानी उत्तराखंड में जन्मे सुमित्रानंदन पंत हिंदी साहित्य के नए युग के प्रवर्तक के रूप में याद किए जाते हैं। हिंदी साहित्यकारों में कुछ विरले ही हैं जिन्हें प्रकृति चित्रण में पंत जैसी महारत हासिल है। पंत जी की रचनाओं में समाज के यथार्थ के साथ साथ प्रकृति और मनुष्य की सत्ता के बीच टकराव भी दिखता है। नवजीवन मूल्यों के कुंपल खोल रहे स्मित मुख श्री कोमल नव चेतन शोभा संचय कर भू पर जन मंगल बरसाए नव सौरव नव मध मरंद भर नव सौरव नव मध मरंद भर नव भावों की सूक्ष्म गंध भर जन धरणी के गृह आंगन को नव मानव के योग्य बनाए। यह निर्वाचन नव आवाहन यह निर्वाचन नव आवाहन यह भूजन के मन का दर्पण प्रतिबिंबित इसमें जनतांत्रिक मानव मन की आकांक्षाएं आओ गाएं। यह निर्वाचन नव आवाहन यह भूजन के मन का दर्पण प्रतिबिंबित इसमें जनतांत्रिक मानव मन की आकांक्षाएं आओ गाएं। जन्म के समय ही अपनी माँ को खो देने वाले पंत जी का व्यक्तित्व आकर्षक था और उनके काव्य में लालित्य था। हिंदी साहित्य के विलियम वर्ड्सवर्थ कहे जाने वाले इस कवि ने महात्मा गांधी और कार्ल मार्क्स से प्रभावित होकर उन पर कई रचनाएं लिखी। सुमित्रानंदन पंत ने कई काव्य संग्रह भी लिखे। इनमें वीड़ा पल्लव और गुंजन छायावादी शैली में सौंदर्य और प्रेम की प्रस्तुति है। इसके अलावा कला और बूढ़ा चांद और चिदम्बरा उनकी प्रमुख रचनाओं में है। पंत जी की रचनाओं में अंतर्दृष्टि और संवेदनशीलता उनके भाव पक्ष को गहराई और विविधता प्रदान करती है। साहित्य के क्षेत्र में उनके अभूतपूर्व योगदान का सम्मान करते हुए उन्हें पद्म भूषण ज्ञानपीठ पुरस्कार और साहित्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा गया। महाकवि सुमित्रानंदन पंत का निधन 28 दिसंबर 1977 को देश की बौद्धिक राजधानी प्रयाग में हुआ। यह मन का पज्झर है ओ भूखे बनवासी। इस प्रकार आप अब इन शब्दों में दूसरी रचना सुनिए। यह मन का पज्झर है ओ भूखे बनवासी छोड़ो निष्क्रिय आलस छोड़ो ग्लान उदासी। यह मन का पतझर है ओ भूखे बनवासी छोड़ो निष्क्रिय आलस छोड़ो ग्लान उदासी। नई कोपले आने को बन के शालों में नई कोपले कुंठित जनमन की डालों में तुम विकास कामी परिवर्तन के अभ्यासी। ये शाश्वत मधुरित के अंतर्मुख शिशु पल्लव ये शाश्वत मधुरित के अंतर्मुख शिशु पल्लव नव भावों की दीप्ति भरेंगे नव ऋतु वैभव नव श्री शोभा पान करेंगे आंखें प्यासे। सुमित्रानंदन पंत के आधी सदी से भी अधिक के लंबे रचनाकाल में आधुनिक हिंदी कविता का पूरा एक युग समाया हुआ है।